हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं पूनम और आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ शूज का, जो मैंने अमेजोन से परचेज किया है। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है, और साथ ही बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करना है ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आपको नोटिफाई हो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। गाइस, अमेजोन से मैंने ये 3 शूज परचेज किए हैं, जिसका इमेज मैं आपको स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी, प्राइस भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, लिंक भी दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए हम 1 बाय 1 करके सारे शूज ओपन करके देख लेते हैं कि हमें कैसे रिसीव हुए। तो शूज मुझे कुछ इस तरह की पैकिंग में रिसीव हुए हैं। वाओ, बहुत ही ब्यूटीफुल है। आप देख सकते हो बहुत ही प्रीटी है। इसका पैकिंग मुझे काफी पसंद आया है। बॉक्स के अंदर भी इन्होंने एकदम सिक्योर पैकिंग की है। सो शूज मुझे काफी पसंद आए हैं। डेनिम का मटेरियल है, हील है। सो क्वालिटी की बात करो तो क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, बट 499 के हिसाब से मुझे एकदम पैसा वसूल लगता है। अगर इसे रेटिंग देना हो तो मैं ऑब्वियसली इसे 5 आउट ऑफ 5 रेटिंग दूंगी। सो चलिए हम नेक्स्ट शूज ओपन करके देख लेते हैं कि हमें कैसे रिसीव हुए हैं। सो नेक्स्ट शूज मुझे कुछ इस तरह की पैकिंग में रिसीव हुए हैं, और वाह, आप देख सकते हो बहुत ही ज्यादा प्रिटी है ये शूज और मुझे काफी अच्छे लगे हैं। लुक, बहुत ही बहुत ही प्रिटी शूज है। अगेन ये हील है थोड़ा, और इसका मटेरियल भी काफी अच्छा है। इसका एक्चुअल इमेज और प्राइस मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी, और सारी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। और ये बहुत ही प्रिटी लग रहे हैं, एकदम मल्टी कलर है, और लेस भी इसका अच्छा क्वालिटी का है। सो ये शूज भी मुझे काफी पसंद आए हैं। ये शूज को रेटिंग देना हो तो मैं इसे 5 आउट ऑफ 5 रेटिंग दूंगी। ये भी मुझे काफी अच्छे लगे हैं। सो थर्ड शूज मुझे कुछ इस तरह की पैकिंग में रिसीव हुए हैं, और ये मैंने सिर्फ और सिर्फ 199 रुपीज में परचेज किए थे। बट जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो, मैंने ये वाले शूज ऑर्डर किए थे और मुझे कुछ इस तरह के शूज रिसीव हुए हैं। पता नहीं क्यों, बट 199 में ये शूज भी मुझे पूरा पैसा वसूल लगता है। बट मुझे वो शूज मिल जाते तो मैं बहुत ज्यादा इम्प्रेस होती, क्योंकि मुझे वो शूज पसंद थे, इसलिए मैंने ऑर्डर किए थे, और ये मुझे उसके बदले में रिसीव हो गए हैं, पता नहीं क्यों। बट जो आ गए हैं उसे हम रिव्यू कर देते हैं। सो इसकी क्वालिटी की बात करूँ तो क्वालिटी काफी अच्छी है, और 199 के हिसाब से पूरा पैसा वसूल है। व्हाइट कलर में है और यहाँ पे प्रिंट दिया है, और लेस का क्वालिटी भी काफी अच्छा है। सो ये शूज भी मुझे एकदम अच्छे लगे हैं। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।